अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आप लोगों को कैट्स आई की कीमत के बारे में बताऊंगा। एक एक स्टोन का रिव्यू करवा के उसकी प्राइस भी बताऊंगा कि ये स्टोन आपको कितने का मिल जाएगा ऑनलाइन पाकिस्तान में। तो सबसे पहले हम बात करते हैं ब्लैक कैट्स आई की। ये स्टोन आप देखें और रेट बता दूं, 150 रुपये कैरेट ये आपको मिलेगा, 150 रुपये पर कैरेट के हिसाब से। और वज़न वगैरह भी मैं साथ आपको बताऊंगा कि ये कितने वज़न का है और इसकी प्राइस है क्या बनती है। अभी ये जो ब्लैक आपको मैंने दिखाया है ये 15.70 कैरेट है। ये आपके सामने वज़न भी कर रहा हूँ मैं। और इसकी जो प्राइस है वो 2320 रुपये है, यानी कि 2300 रुपये का ये आपको मिल जाएगा। इसमें मुख्तलिफ़ कलर हैं, सबकी प्राइस आपके साथ शेयर करूँगा। ये ग्रीन कलर का है, सब्ज़ कैट्स आई, बिल्कुल नेचुरल है। और इसका जो वज़न है वो 17.40 कैरेट जो है इसका वज़न है। और प्राइस इसकी जो है वो 2600 रुपये है। इसमें दो और कलर भी हैं, यानी कि छोटे पीस हैं सब्ज़ में, उनका भी वज़न आपको बताता हूँ। इसका वज़न जो है वो 15 कैरेट है, ये आपको 2300 रुपये का मिल जाएगा, 2300 रुपये का। ये उससे थोड़ा छोटे साइज़ में है, ये भी उससे छोटे साइज़ में है। और इसका भी वज़न आपके साथ शेयर मैं करता हूँ। इसका जो वज़न है वो 16 कैरेट है, तो ये आपको 2400 रुपये का मिल जाएगा। ये ग्रीन में 3 पीस हैं। अब हम बात करते हैं गोल्डन कलर की। इसको ब्राउन कलर भी कहा जाता है, गोल्डन कैट्स आई भी कहा जाता है, मोस्ट पॉपुलर कलर है इसमें। इसका जो वज़न है वो 14 कैरेट है और ये आपको 2100 रुपये का मिल जाएगा, 2100 रुपये में। इसमें हमारे पास बड़े साइज़ में भी स्टोन है, ये आप देख लें। और इसका जो वज़न है वो 26.5 कैरेट है और इसकी जो प्राइस है वो 3900 रुपये है, यानी कि 3900 रुपये स्टोन की प्राइस है। इसमें भी एक छोटे साइज़ में भी अवेलेबल है, वो भी आपके साथ शेयर करता हूँ। इसका जो वज़न है वो 18 कैरेट है और ये आपको 2700 रुपये का मिल जाएगा, 2700 रुपये का। तो ये हमारे पास गोल्डन कलर में जो कैट्स आई थे वो थे। अब इसमें ब्लैक और भी है, बड़े खूबसूरत कलर में है ये ब्लैक कैट्स आई। इसका जो वज़न है वो 20 कैरेट है, ये आपको 3000 रुपये का मिल जाएगा। ये भी ब्राउन कलर में है। अब इसका जो वज़न है वो आपके साथ शेयर करता हूँ, तो ये है 22 कैरेट और ये आलमोस्ट 3300 रुपये का बनेगा, 3300 रुपये का। अब इसमें हम बात करते हैं ग्रे कैट्स आई की। ये ग्रे कलर में है, नेचुरल इसका कलर है और इसका जो वज़न है वो 18 कैरेट है। ये भी आपको 2700 रुपये का मिल जाएगा, 2700 रुपये का। अब ग्रे में और भी पीस हैं, ये भी मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। इसका जो वज़न है वो 1870 कैरेट है, 18.70 कैरेट और ये भी आपको 2700 रुपये का मिलेगा। इसमें हमारे पास एक और ये दाना है ग्रे कलर में, इसका जो वज़न है वो 17 कैरेट है और ये आपको 2500 रुपये का मिल जाएगा, यानी कि 2500 रुपये का ये स्टोन आपको ग्रे कलर का ग्रे कैट्स आई मिल जाएगा। अब हम बात करते हैं वाइट कैट्स आई की, बहुत ही खूबसूरत है। इसका जो वज़न है वो 25 कैरेट है, 25.80 सेंट कैरेट जो है ना इसका वज़न है और ये आपको 3700 रुपये का मिल जाएगा, 3700 रुपये का। ये भी जो है ना वाइट कैट्स आई है। इसका भी वज़न आपको बताता हूँ कि इसका वज़न कितना है। इसका वज़न है 24 कैरेट और ये आपको 3600 रुपये का मिल जाएगा, 3600 रुपये का। और ये हमारे पास लास्ट में है, ये लाइट सब्ज़ कैट्स आई है और इसका जो वज़न है वो 16 कैरेट है और इसकी जो कीमत है वो 2400 रुपये है, 2400 रुपये का ये आपको मिल जाएगा। स्टोन बिल्कुल नेचुरल हैं, कलर आपके सामने हैं, बहुत ही खूबसूरत कलर में है और सारे के सारे जो है पहनने के काबिल हैं और चीज़ बिल्कुल ओरिजिनल है। जब आप ओरिजिनल चीज़ पहनेंगे तो इंशाल्लाह वो फ़ायदा भी देगी। तो अगर आप इनमें से कोई सा भी एक कैट्स आई ख़रीदना चाहते हैं
तो मज़ीद पिक्चर्स देखने के लिए आप व्हाट्सएप पर रब्ता कर सकते हैं। और कोई स्टोन ऑर्डर करना हो कैट्स आई या कैट्स आई के अलावा किसी भी किस्म का नेचुरल जेमस्टोन पूरे पाकिस्तान में कैश ऑन डिलीवरी अवेलेबल है। व्हाट्सएप पे रब्ता करके आप किसी भी तरह का जेमस्टोन ऑर्डर कर सकते हैं। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो जाते हुए चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि ये ऐसा चैनल है जिस पर मैं आप लोगों के लिए स्टोन से रिलेटेड वीडियोज़ बनाता हूँ। सो गाइज़, थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।